ये तुम क्या कर रहे हो? मैं जादू को बुला रहा हूँ। कौन सा जादू? कोई मिल गया वाला जादू। अच्छा। अल्लाह, तुम जादू हो? हाँ तुम सच में जादू हो? हाँ। तुम जादू ही हो ना? ना साले मैं जादू नहीं, अमिताभ बच्चन हूँ। देख नहीं रहा इसमें से आया तो जादू ही रहूंगा ना। जादू कंट्रोल, जादू आराम से। दिल में दर्द सा जगा है, कांटा सा देखा है पहली बार साज चल, मुझे इस जादू की नियत अच्छी नहीं लग रही है। जादू छोड़, जादू छोड़। क्यों किसी को वफा के बदले वफा नहीं मिलती।